तो दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूँ एक माइथोलॉजिकल पक्षी के बारे में जिसका नाम फिनिक्स है। फिनिक्स अरेबिया के डेजर्ट में रहता था और उसके पास रंगीन पंख थे। उसकी पूंछ ग्रीन, ब्लू, पर्पल या गोल्ड रंग की होती थी और ये ईगल के जैसा दिखता था। फिनिक्स को कहानी में इमोर्टल कहा गया है और इजिप्शियन में फिनिक्स को गॉड रा का आत्मा कहा जाता है। और गाइस इस पक्षी की सबसे खास बात यह है कि फिनिक्स पक्षी 1000 साल में कभी एक बार अपने पंख खोलता था और बहुत सुरीला गाना गाता था अपने नेस्ट पे बैठकर। और फिर जब वो अपने गाने से बहुत खुश हो जाता था तब वो अपने चोंच में से आग निकालकर अपने खुद के घोंसले को जला देता था। जलते वक्त उसके अंदर से एक अंडा निकलता था जिसमें से फोनिक्स के बच्चे का जन्म होता है उसकी राख से। और ऐसा कहा जाता है कि ये पक्षी कई 100 सालों तक जी सकता है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना। वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।